चुप रहने से बड़ा कोई हथियार नहीं, माफ़ कर देने से बड़ी कोई सज़ा नहीं। कभी कभी इंसान थक जाता है तो ना तो सफाई देता है, जो सफाई मांगता है अक्सर वो खामोश होकर चला जाता है। ये याद रखना कि ये याद रखा जाएगा। मेरी आंखों में कुछ हादसे हैं जो वजह है मेरी खामोशी। खुशी का हम तो गम चाहते हैं, खुशी उन्हें दे दी जिन्हें हम चाहते हैं। मैं एक तन्हा मुसाफिर हूँ जो ना बात किसी की करती हूँ और ना बात किसी से करती हूँ। इससे पहले कि खामोशियाँ बढ़े और आओ हम एक बार फिर से झगड़ ले। बोलने से तो सब समझ जाएंगे, जो मेरी खामोशी को समझे मुझे उसकी तलाश है। बक बक करने वाला इंसान किसी की खामोशी की वजह जल्दी समझ लेता है। हार तो हम दोनों की हुई है, फ़र्क बस इतना है कि वो खामोश है और मैं लिख रही हूँ। तन्हाई का भी अपना अलग मज़ा है, वे खुद से ही खुद के बारे में लिख देती है। मन तो बहुत करता है अपने सारे जज्बात तुझे बता दूँ, मगर तूने कभी खामोशी को नहीं समझा तो अल्फाजों को कैसे समझेगी। सुना है कि सच को चिल्लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चलो अच्छा हुआ आज मेरी खामोशी की वजह मिल गई। हज़ारों किए तेरे वादों में कोई एक तो सच्चा होता, मिले ही ना होते तो तुझसे कभी यही अच्छा होता। इंसान को उस जगह हमेशा खामोश रहना चाहिए जहाँ दो कौड़ी के लोग अपनी हैसियत के गुण गाते हो। सफलता तभी शोर मचाएगी जब मेहनत खामोशी से करनी पड़ेगी। जब भी किसी इस दिल को उसकी याद आती है तो ये खामोशियाँ भी खामोश हो जाती है। किताबें भी बिल्कुल मेरी तरह है, अल्फाज से भरपूर मगर खामोश। सब तो हर कोई समझ जाता है, तलाश सिर्फ उसकी जो खामोशी समझ ले। खामोशियों की भी अपनी एक जुबान होती है, बस और किसी को समझ नहीं आती है। तेरी खामोशी में कुछ बात ऐसी है, तेरा सोता हुआ चेहरा भी मुझे सुकून देता है। खामोशी की राहें इतनी आसानी से नहीं बनती है, लफ्ज़ और एहसास की चीख निकल जाने से सजती हैं। जब आपकी आवाज़ किसी को चुभने लगे तो तोहफे में उन्हें खामोशी दे दीजिए। खामोशी की भी अपनी जुबान होती है जो हाले दिल चुप रहकर बयां करती है। खामोशी का भी अपना मज़ा है, पेड़ों की जड़ें फड़फड़ाया नहीं करती हैं। भले ही सब तो कोई स्पर्श नहीं कर सकता, पर सब सभी को स्पर्श कर जाते हैं। अक्सर यह सोचती थी कि खामोश क्यों है तुम, मुझे क्या पता था मेरी बातों से परेशान हो तुम। वक्त लगा है इस चेहरे को फिर से हंसने में, लोगों को पास से देखा है मैंने। ना पूछो हजारों के शोर में हमारी खामोशी का राज, अकेलेपन में जो सुकून है बड़ी महफिल में कहाँ। खामोश बातें बहुत हैं, उन शान रातों की कदर करनी पड़ी हमें उनके जज्बातों की। रफ्तार जिंदगी की थमी है, यूँ धड़कने खामोश है सांसों के शोर से। अब तो समझो मेरी खामोशी का कारण ये सिर्फ मेरी जुबान की खामोशी नहीं, ये मेरे दिल की बात है। डर सा लगता है कोई फिर से खामोश ना कर दे। जब अपनी बारी आई कुछ कहने की तो आदत हो गई है चुप रहने की। चुप हूँ कि कोई बात वो आगे ना बढ़ जाए, वरना सच तो ये है कि ये हुनर आदतों ने सिखाया है, वरना कोई चुप नहीं रहता है। होगे कब तक चुप, फिर शुरुआत कर लो, होठों से ना ही सही निगाहों से ही कर लो। चुप रहना मुझे बहुत सताता है, मुझसे बात न करना तेरा तड़पाता है। यूँ तो बहुत लोग हैं हमसे बात करने वाले, पर दिल तेरी ही बातें सुनना चाहता है। कुछ ज़िंदगी में ऐसे जख्म मिल जाते हैं कि हंसते लोग भी चुप हो जाते हैं, नहीं रहते फिर वो पहले जैसे मुस्कुराते, खामोशी से खुद में ही सिमट जाते हैं। बात है बड़े चुप चुप बैठे हो, या तो कहीं दिल पर बात लगी है या कहीं दिल लगा बैठे हो। आजकल ज़्यादा चुप से रहते हैं, अपनी बात किसी से ना अब कहते हैं। लोग हाथों में नमक लिए फिरते हैं, इसलिए अपने जख्म छुपाए रहते हैं। होता अब किसी से दिल लगाने का, मन नहीं होता किसी को अपने दर्द सुनाने का। चुप रहना ही अच्छा सा लगने लगा है, हमने हर रंग देख लिया है इस जमाने का। तुम इतना खामोशी से करो कि दीवारें भी ना सुन पाएं, सफलता मिल जाने पर चुप्पी तोड़ पूरे जहां को दिखा देना। चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझ, हमारी जुबान कीमती है इतनी कि फालतू की बातों पर खुलती ही नहीं। हजारों दिल तोड़कर भी मुस्कुराते हैं, उनकी वजह से कितने लोग चुप्पी में खो जाते हैं। चुप रहना ही बेहतर मानते हैं दुनिया वाले, हमारे अंदाज को कहाँ जानते हैं। किस किस को जवाब देते फिरे बेगुनाही का, इन दोगले लोगों को अच्छी तरह से पहचानते हैं। दर्द को सहन किया है खामोशी से, अपनी जुबान से किसी को पीड़ा ना बताई है। चुप रहना ही बेहतर है इस दुनिया में, यह बात हमें किसी ने सिखाई है। चुप रहना भी एक तहजीब है संस्कारों की, लेकिन कुछ लोग हमें बेजुबान ही समझ लेते हैं। चुप रहने की आदत हो जाती है जब आपकी अनमोल बातों को अनसुना किया जाने लगता है। ना लड़ना, ना झगड़ना, ना रोना, ना शिकायत करना। सबसे खतरनाक संकेत है रिश्तों में कड़वाहट का, एक का हंसना और दूसरे का चुप रहना।
बरसों ने सिखाया है कि मचलना कैसे है, और हकीकत ने चुप रहकर जीना सिखा दिया। ज़रूरी नहीं प्यार में सब कुछ कहना, प्यार जताने का नया तरीका भी है चुप रहना। हम तेरी गलतियों को छुपाते रहे, चुप रहकर भी इल्ज़ाम खुद पर लगवाते रहे। तुमने फिर भी हमारे प्यार की कदर न की। हम तो तुम्हें दिल और जान से चाहते रहे। तेरी खातिर हम जुबान को अपनी खोलते नहीं, तुझे खोना नहीं चाहते, इसलिए कुछ बोलते नहीं। तेरे बारे में बुरा सुनकर चुप रहा नहीं जाता, जो बोले तेरे बारे में उससे ही मैं लड़ जाती। चुप रहना ही बेहतर है। ज़माने के हिसाब से धोखा खा जाते हैं अक्सर ज़्यादा बोलने वाले। जब तक सामने वाला कुछ गलत नहीं कहेगा तब तक हमारा दिमाग भी ठंडा रहेगा। अगर किसी ने बेवजह परेशान किया तो फिर वह शख्स भी चुप नहीं रहेगा। वह चुप रहना मेरी तब ताकत बन जाता है जब कोई गलत बोलने के बाद पछताता है। मुझे भी आता है अंदाज दिल तोड़ने का, हर दिल में भगवान बसता है, यही सोचकर चुप हूँ। हमारी पीठ पीछे हमारी बुराई करते हैं, सामने आकर चुप हो जाते हैं, उनकी जुबान नहीं खुलती। हमारी खामोशी भी दुश्मन के पसीने बहा देती है, हमारी बातें उनकी टांगें कांपने लगती हैं। जब हम दहाड़ते हैं तो सबकी रूह कांप जाती है, इसलिए हमें चुप ही रहने दीजिए। मेरा चुप रहना मेरे दुश्मनों को खोलता है, उन्हें मालूम है शेर खामोशी से ही वार करता है। कहा बहुत बोलते हो, अब क्या बरस जाओगे। हमने कहा चुप हो गए तो तुम तरस जाओगे। कभी कभी आपका चुप रहना रिश्तों को टूटने से बचा लेता है, इसलिए स्थिति को देखकर ही अपनी जुबान खोला कीजिए। बिना बात के किसी से ज़्यादा ना बोला कीजिए। दिल भी आजकल सोच समझकर खोला कीजिए। हमारी खामोशी को कोई समझ नहीं पाता, हर कोई हमें पागल ही बताता। कितना समुंदर बातों को दबाए फिर रहे हैं, कोई सुनने वाला होता तो मैं ज़रूर सुनाता। तो सवाल बहुत करते हैं लोग, और चुप रहूं तो इस्तेमाल करते हैं लोग।